कैसे हैं आप? तो आई होप आप लोग अच्छे होंगे। और आज का ये वीडियो है मेरा हिचकी को लाना है मुझे, हिचकी चैलेंज का जो है वीडियो बहुत दिनों के बाद आ रहा है। एक्चुअली ज़्यादातर मैंने वीडियो जो है सो मेरा हिचकी स्टार्ट करने के बाद मैंने स्टार्ट किया है वीडियो बनाना। ये जो वीडियो है सो मैं इस वीडियो के थ्रू मैं अभी मुझे हिचकी बिल्कुल भी नहीं आ रही है, तो इस वीडियो में मैं आपको हिचकी ला के दिखाऊंगी कि हिचकी कैसे आती है मुझे। तो यही वीडियो मेरा ये है। तो स्टार्टिंग से देखिए, अभी मुझे बिल्कुल हिचकी नहीं आ रही है, तो इसको कैसे स्टार्ट करूँगी तो आप लोग देखते रहिए, फुल वीडियो वॉच करिएगा। और एडवर्टाइज चले तो प्लीज़ ऐड को चलने दीजिएगा, ऐड को स्किप नहीं करिएगा, क्योंकि ऐड से ही मुझे सपोर्ट मिलता है आप लोगों का। तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर भी करिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो पानी पानी से ही मुझे हिचकी आती है। एक्चुअली तो मैं कुछ भी खाती हूँ तीखा वीखा तो भी कभी आती है, लेकिन कभी कभी ज़्यादा तीखा खाने से भी नहीं आती है। तो ऐसा चैलेंज नहीं करना है कि जो हाँ ज़्यादा तीखा खा लो कि ज़्यादा जल्दी जल्दी खाओ, ऐसा कोई चैलेंज नहीं करना है मुझे हिचकी के लिए। हिचकी बहुत तरह की लाई जाती है, बहुत 2 3 4 तरह की लाई जाती है हिचकी। तो मुझे सबसे अच्छा तो ये पानी पी के लगता है कि जो पानी पियो और हिचकी को ले आओ। तो देखिए कैसे मैं लाती हूँ हिचकी को। सबसे पहले पेट भर के पानी पीऊँगी। उससे ज़्यादा पानी नहीं होगा पिया। यही तो सबसे बड़ा चैलेंज है कि हिचकी को कैसे लाएं। थोड़ा टाइम लग सकता है तो, लेकिन वीडियो में बने रहिए, देखते रहिएगा कि हिचकी आती कैसे है मुझे। आगे बढ़ा बढ़ा के देखेंगे तो मज़ा नहीं आएगा, कि पता नहीं चलेगा कि हिचकी आई कैसे। तो पूरा फुल वॉच करिए। ढेकार आता है। आ गई, आ गई हिचकी। मुझे हंसी भी आ जाती है, पता है। हिचकी को लाने के लिए ना जो चीज़ मैं करती ना मुझे हंसी आ जाती है। पानी पियो, थोड़ा ढकार लाने की कोशिश करो, बस आ गई हिचकी। पूरा हिचकी का वीडियो देखेंगे, पूरा ये देखिए। एक कौवा भी यहाँ पे बोल रहा है। आप लोगों को लगेगा कि कौवा और हिचकी दोनों का आवाज़ सेम है।
झामू जाएगी तो नीचे जाओ खेलने। झामू टीवी बंद कर दो ना। गाइस ये बंद होगी तभी मैं बंद करूँगी वीडियो को, ठीक है। जब तक रहेगा तब तक चालू रहेगा। पूरा हिचकी दिखाऊंगी मैं आपको स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक। ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा आप लोग। आज जो हिचकी को बहुत ज़्यादा लाइक करते हैं तो प्लीज़ सुपर थैंक्स ज़रूर भेजिएगा।
पता नहीं कब जाएगी। बहुत देर से बैठे बैठे एकदम कब छूटेगी। हे भगवान छूट जा, हो तो गया। मैं आप लोगों के लिए ना क्लियर आवाज़ आए इसलिए मैं पंखा बंद करके बैठी हूँ। देख लीजिए इतने गर्मी में मैं पंखा बंद करके बैठी हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से सुनाई दे, क्योंकि मैं धीरे बोलती हूँ तो भी आप लोगों को सुनाई नहीं देता, मेरा हिचकी का आवाज़ अच्छे से सुनाई दे, इसलिए मैं पंखा बंद करके गर्मी में बैठी हूँ। तो प्लीज़ सुपर चैट ज़रूर करिएगा, सुपर थैंक ज़रूर करिएगा, लाइव में आइएगा तो सुपर चैट करिएगा अगर हिचकी का ये करिएगा तो 100 का। एक्चुअली चली गई क्या हिचकी? नहीं नहीं है ही। उफ चली गई लग रहा है। उफ फाइनली हिचकी
चली गई मेरी। हाँ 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 हाँ, बहुत गर्मी लग रहा है, पंखा चलाओ पंखा। फाइनली हिचकी चली गई है। ओह, जान में जान आई। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो जरूर आप लोगों को ज़रूर अच्छा लगा होगा, मुझे पता है। तो प्लीज़ ज़रूर से ज़रूर इसको लाइक करिए और शेयर करिए आगे। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करिए और जल्द से जल्द मुझे आगे पहुंचाइए। आप लोग बहुत लेट कर रहे हैं, बहुत धीरे धीरे चल रहे हैं। सो प्लीज़, अच्छा लगे तो सुपर थैंक्स ज़रूर भेजिएगा, बहुत अच्छा लगे तो प्लीज़ ज़रूर सुपर थैंक्स भेजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।